अस्सलाम वालेकुम। मुनीब भाई के लिए हमने 4,25,000 रुपए का गेमिंग पीसी बिल्ड किया है और स्पेसिफिकेशंस जो हमने इसके अंदर यूज़ किए हैं उसमें राइजन 7 7700 का प्रोसेसर है, गीगाबाइट का B650M गेमिंग वाईफाई वाला मदरबोर्ड है, साथ थंडर का 240 mm लिक्विड कूलर है ARGB और AMS की 3 ARGB फैन वाला केस हमने यूज़ किया है। थर्मल राइट की TB650 80 पर ब्राउन 650 वाट की पावर सप्लाई हमने यूज़ किया है और सैमसंग की Gen 4 7000 MB पर सेकंड वाली NVMe है और साथ जीपी हमारा जो है RX 9060 XT 16 GB कंप्लीट जो 4,25,000 की वो कॉस्ट की है। तो मुनीब भाई से पूछते हैं कि इनको हमारी प्राइस वगैरह कैसे। की प्राइसेस काफ़ी अच्छी हैं, मार्केट कम्पिटिटिव मैंने देखा है। मुझे बहुत अच्छा रेट मिला है अभी तरफ से और आई एम कम्प्लीटली सेटिस्फाइड विद दिस बिल्ड।